तो गाइस अब जा रहे हैं फॉर्च्यूनर लेके सर्विस करानी, 40,000 हो गए इसके। साहिल थार में आ रहा है, मैं फॉर्च्यूनर लेके जाऊँ, इसको खड़ी करके आएंगे वहीं पे। अच्छा। तो गाइस ये बच्चे आए हमसे मिलने के लिए इतनी दूर से, हाइडल यहाँ से इतनी दूर है ना, वो भी साइकिल पे आते थे साइकिल लेके बहुत दूर दूर, लेकिन फिर भी सेफ नहीं होता। आजकल का टाइम ऐसा है ना कि मतलब कुछ भी हो सकता है, तो मैं तो बोलूंगा इस तरह से इतनी दूर दूर से मत जाया करो। ये देखो किस तरह से गन्ने लेके जा रहे हैं भाई। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तो गाइस टोयोटा पहुंच चुके हैं। गाइस यहाँ पे तुमको ये वाली कार पसंद आ रही है? ऐसा मत करो मेरी जान। स्पोर्ट्स कार लेने से तो बढ़िया ही है भाई, बहुत बढ़िया है। तो गाइस फॉर्च्यूनर दे दिया, शायद शाम तक मिल जाएगी हमको, शाम तक या कल सुबह तक। हाइलेक्स पसंद आ गई यार, भाई बेस्ट है ना।